हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं युवराज मिश्रा और आप देख रहे हैं ऑटो एक्सपर्ट्स। तो आज मैं आपके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आया हूं टाटा टियागो के ऊपर, उसके अपडेट के ऊपर। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और आप इस वीडियो को एंड तक देखिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब का बेल आइकन जरूर दबाइएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं, जो टाटा टियागो उसका न्यू डोर लॉक सिस्टम आया है जो टाटा ने इंट्रोड्यूस किया है। और उसमें लुक्स का पहले आपको मैं पिक्स दिखा दूंगा। आपको पहले वाले और न्यू वाले आप डिफरेंस समझोगे। ये नेक्सॉन से सेम तो नहीं है, बट इट्स डिफरेंट। ये थोड़े से आपको लंबे मिलेंगे। नेक्सॉन के क्या थोड़े से आपको कर्वी हैं और थोड़े से मतलब आपको अच्छे प्रीमियम लुक के साथ आते हैं, क्योंकि एट प्राइस भी थोड़ा सा ज़्यादा है उसका। तो बट इसके थोड़े से मतलब लॉन्ग हैं और क्वालिटी भी ठीक है। और पहले वाले जो ओल्ड टाइम लगते थे, जो पुरानी कार्स में आते थे, वैसे लगते थे। बट अब उनको चेंज करके नया लॉक सिस्टम डाला गया है और नया हैंडल बार और बाकी सारी चीज़ें अब नई कर दी गई हैं, जो कि थोड़ा और प्रीमियम लुक लाती हैं गाड़ी को और अच्छा कंपटीशन देने के लिए थोड़े थोड़े माइनर ट्विक्स अपडेट्स आते रहते हैं, जैसे अब टाटा वाले कर रहे हैं। बट अभी भी जैसे मैंने आपको बताया कि नेक्सॉन है ही मेरे पास, तो उसमें अभी भी आपको टाटा मोटर्स को थोड़ा सा सर्विस में आपको ध्यान देना चाहिए। कि यहाँ पे जो मैं कानपुर में रहता हूँ, तो यहाँ पे टाटा मोटर्स को सर्विस में थोड़ा सा ध्यान देना चाहिए। एट लो लेवल उनकी सर्विस, आप अगर जाते हैं सर्विस एग्जीक्यूटिव के पास, तो मतलब उतना वो ध्यान देंगे, बट जो मैकेनिक है वो उतना ध्यान नहीं देंगे। तो आप उनको उस पर ध्यान देना चाहिए। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट ज़रूर कीजिए कैसा लगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग ऑटो एक्सपर्ट्स। बाय।